चेरापूंजी ट्रैवल के पहले दिन की बारिश के बाद मैं अपने होम स्टे का टूर ले ही रहा होता हूँ कि तभी मुझे सामने छोटा सा पहाड़ दिखता है, जिसमें जाने का मेरे अंदर का ट्रैकर एक्साइटेड हो जाता है। और हम अपनी ओनर से पूछते हैं कि वहाँ जा सकते हैं कि नहीं। तो उन्होंने ये कह के हमारा दिल जीत लिया कि मैं खुद ले चलती हूँ तुम लोगों को। फिर क्या, चल दिए हम ओनर के साथ। और उसी बीच उनसे बातों ही बातों में ये पता चला कि मौसम का अनुमान लगाने के लिए यहाँ के लोग अपने ऑब्जर्वेशन और एक्सपीरियंस से काको रामा नाम का टाइम टेबल इस्तेमाल करते हैं, जिससे उन्हें अपना डेली रूटीन प्लान करने में हेल्प मिलती है।